नालंदा में सुरक्षा कर्मियों का क्या हाल है, इसकी वानगी बिहार शरीफ कोर्ट में देखने को मिली, जहां बेना थाना पुलिस 2 अभियुक्तों को कोर्ट में पेशी के लिए लाई थी। इन 2 आरोपियों की सुरक्षा के लिए चौकीदार सतीश पासवान को नियुक्त किया गया था। पीछे ऑटो में दोनों अभियुक्त हथकड़ी लगाए बैठे थे और चौकीदार ड्राइवर की सीट पर खर्राटे मारता नजर आया। काफी देर तक इनके सोने की हरकत कैमरे में कैद होती रही। बाद में लोगों ने इन्हें जगाया तो वो कैमरे पर कुछ भी बोलने से इनकार करते थे। आप सोए हुए थे, क्या है कि रात में क्या हुआ था? काहे ऐसे कर रहा है? क्या है? आप ड्यूटी पर हैं कि नहीं, ये हम जानना चाह रहे हैं। ड्यूटी पर हैं कि नहीं? मैंने ऐसे खींच रहा है। क्या नाम हुआ आपका? नाम बताइए। चुपचाप करना यार, लेकिन काहे ऐसे कर रहा है? कुछ करूँ ना हमरा, ओकर बाद चल जाइए।